नमस्कार दोस्तों, कंप्यूटर टाइपिंग क्लास के डे 10 में आपका स्वागत है। अब तक की क्लासेस में हम इन सभी कीज़ को प्रैक्टिस कर चुके हैं, यानी टॉप रो, होम रो और बॉटम रो। अगर आप सिर्फ इन अल्फ़ाबेट कीज़ की भी अच्छे से प्रैक्टिस कर लें तो आप कोई भी टाइपिंग टेस्ट को क्लियर कर सकते हैं। तो अब तक की क्लासेस में जो भी मैंने प्रैक्टिसेस आपको दी हैं उन्हें डे वाइज प्रैक्टिस कीजिए। इससे होगा क्या कि आपको ये क्लियर हो जाएगा कि कीबोर्ड पर आपके फिंगर्स की पोजीशन क्या होनी चाहिए, कौन सी फिंगर किन किन कीज़ को कवर करेगी, और साथ ही धीरे धीरे प्रैक्टिस के साथ फिंगर्स की मसल मेमोरी और फ्लेक्सिबिलिटी भी बढ़ेगी, जिससे आप कीज़ को ईजिली और फास्ट प्रेस कर पाएंगे। आज की क्लास में हम नंबर रो को प्रैक्टिस करेंगे। तो सबसे पहले ये देखते हैं कि आप नंबर रो को कवर कैसे करेंगे। तो इसके लिए होम रो पोजीशन में आ जाएं। अब लेफ्ट हैंड की लिटिल फिंगर से शुरू करें। 1, 2, 3, 4 और 5। सेम ही रूल आपको फॉलो करना है जैसा हमने बाकी रो के लिए किया था, यानी इंडेक्स फिंगर 2 कीज को प्रेस करेगी, 4 और 5, और बाकी 3 फिंगर्स एक एक की को प्रेस करेगी। फिर से एक बार देखते हैं। 1, 2, 3, 4, 5। तो फर्स्ट प्रैक्टिस आपको इस तरह से करनी है, यानी लेफ्ट हैंड से। इसको कई बार रिपीट कीजिए ताकि आप थोड़ा इसके साथ में यूज टू हो जाए। सेकेंड प्रैक्टिस जो आपको करनी है वो करनी है राइट हैंड से। 6, 7, 8, 9, 0। इसे भी आपको कई बार रिपीट करना है। इसमें भी आपकी जो इंडेक्स फिंगर है वो 2 की प्रेस करेगी, यानी 6 और 7, और बाकी जो 3 फिंगर्स हैं वो एक एक की प्रेस करेगी, यानी 8, 9 और 0। थर्ड प्रैक्टिस में आपको बोथ हैंड्स के साथ प्रैक्टिस करनी है। 1 स्पेस, 2 स्पेस, 3 स्पेस, 4 स्पेस, 5 स्पेस, 6 स्पेस, 7 स्पेस, 8 स्पेस, 9 स्पेस, 0 स्पेस। तो इस तरह से प्रैक्टिस करें। इस प्रैक्टिस को आपको एटलीस्ट 10 टाइम रिपीट करना है, ठीक है। फिर जो हम इसके बाद की जो प्रैक्टिस करेंगे उसमें हम इस पैटर्न को रिवर्स कर देंगे, यानी इस तरह से करेंगे। 0 स्पेस, 9 स्पेस, 8 स्पेस, 7 स्पेस, 6 स्पेस, 5 स्पेस, 4 स्पेस, 3 स्पेस, 2 स्पेस, 1 स्पेस। तो रिवर्स में भी आपको एटलीस्ट 10 टाइम इस प्रैक्टिस को रिपीट करना है। बस ध्यान इस चीज़ का दें कि आपके जो फिंगर्स हैं वो कीज प्रेस करने के बाद, यानी किसी की को प्रेस करने के बाद वापस अपनी पोजीशन में रिटर्न हो। आपको ऐसा नहीं करना है कि आप होम पोजीशन से हट के 1, 2, 3, 4 इस तरह से टाइप कर रहे हैं। आपको रहना होम पोजीशन में है, यहीं से कीज को प्रेस करने के बाद वापस अपनी फिंगर्स को उसकी जो उसकी प्रीवियस पोजीशन है या जो उसकी रेस्टिंग पोजीशन है उसमें लेकर आना है। शुरुआत में ऐसी सिंपल प्रैक्टिस करने का हमारा पर्पस ये होता है कि हम अपने फिंगर्स से सही की को प्रेस कर पाएँ, यानी एक तो हमें आइडिया हो जाए कि हमारी कौन सी फिंगर किस की को प्रेस करेगी, दूसरा हम जब अपनी फिंगर्स को ले जाएं तो हम सही की को प्रेस करें। इसीलिए शुरुआत में हम क्या करते हैं, जब भी हम एक नई रो की प्रैक्टिस स्टार्ट करते हैं तो उस समय पर हम सबसे पहले एक बेसिक सिंपल प्रैक्टिस करते हैं जिससे हमारे फिंगर्स सही की को प्रेस कर पाते हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप 1 दबाने जा रहे हैं और आपकी जो लिटिल फिंगर है उससे कोई और ही की प्रेस हो जाए। इसीलिए ये बेसिक जो प्रैक्टिस शुरुआत में हम कर रहे हैं ये बेहद इंपॉर्टेंट है। जब इस तरह से आप प्रैक्टिस कर लें और आपके थोड़े फिंगर्स फ्लेक्सिबल हो जाएं और आप करेक्ट की को प्रेस कर रहे हो, फिर आपको अपनी प्रैक्टिस को थोड़ा मुश्किल करना है। कैसे करेंगे? जैसे आप ऐसे टाइप कर सकते हैं 0, 1, 2, 3 स्पेस, 6, 7, 4, 5 स्पेस,
6 7 8 9 स्पेस 1 0 0 1। तो इस तरह से आप खुद से भी और पैटर्न बना सकते हैं। यानी जैसे ये थोड़े बहुत पैटर्न मैंने आपको दिए हैं, ऐसे ही आप अलग अलग नंबर के और पैटर्न बना सकते हैं और प्रैक्टिस कर सकते हैं। इससे होगा ये कि आपके सबकॉन्शियस माइंड में ये बैठ जाएगा कि आपने किस फिंगर से कौन सी नंबर की प्रेस करनी है। और जब आप एक्चुअल नंबर टाइप करेंगे तो उस समय पर आप अटकेंगे नहीं और कीबोर्ड पर देखने नहीं लगेंगे। यानी होगा क्या, अगर आप अलग अलग नंबर के साथ में प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो उससे जब आप एकदम से आपको अलग नंबर टाइप करना होगा तो आप उस समय पर कीबोर्ड में देखने लगेंगे। इसीलिए आपको इस तरह से अलग अलग पैटर्न के साथ में प्रैक्टिस करनी है। तो आज नंबरों के साथ ये प्रैक्टिस आपको करनी है। अगर आप 1 घंटा भी इन प्रैक्टिसेस को देते हैं तो नंबरों के साथ आप बहुत बेटर हो जाएंगे। तो चलिए इस क्लास को यहीं पर एंड करते हैं। जाते जाते वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। आपसे मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए गुड बाय।